देखो इसका नहीं आना चाहिए। जय माता दी। जय माता दी। आप लोग कहाँ से? आगरा से। सर आपका नाम? भानु प्रताप सिंह, कृष्णा, रामेंद्र कुमार, नीरज, आकाश, शुभम प्रकाश, पवन पंडित जी। और भैया कैसा लग रहा है? और जो हमारे भाई जो चिनाब रिवर पर राफ्टिंग कर रहे हैं, आइए भाई। भाई करो फॉरवर्ड, फ्रंट टू बैक चला, फ्रंट टू बैक। भाई इधर पीछे हो जा, जो फ्रंट में बैठा है पीछे हो जा। जय माता दी। चलो बोलो बाजा उस्ताद जी जय। Stop paddling, मछला पैडल, Okay, now we are अबे नाव का in middle in the water. कोई मत चलाओ ना यार, मत चलाओ। अभी हम ब्रिज तक जाएंगे। Okay. ओके रिश्ते तक जाएंगे ना भैया। भाई तेरी मूछ बड़ी खतरनाक है यार। दे दे बट दे दे उसको। ये रणबीर कपूर के छोटे भाई है। अच्छा जी सर। और इधर आओ। और मेरी वाइफ का नाम नहीं लेगा। दीपिका पादुकोण। अच्छा आपकी वाइफ का नाम? मेरी वाइफ का नाम, मेरी वाइफ नहीं है अभी। दो बच्चे छुपा लिया मैंने तुमसे। वो है क्या नाम है? आई एम नॉट मैरिड। शायद भैया कोई गर्लफ्रेंड का नाम? गर्लफ्रेंड का नाम मत जानो। गर्लफ्रेंड। आपकी गर्लफ्रेंड का आई नाम? एम सिंगल भैया।